आप लोगों को फिर से देव इंटरटेनमेंट चैनल में स्वागत है। हम लोग नेपाल का प्रसिद्ध चंद्रगिरी हिल्स पे घूमने के लिए आए हैं। आप लोग अद्भुत नज़ारे देख सकते हो। इधर में देखिए चंद्रगिरी हिल्स, वेलकम टू चंद्रगिरी हिल्स लिखा हुआ है। हम लोग पूरे फैमिली के साथ घूमने के लिए आए हैं। आगे का बहुत ही अद्भुत नज़ारा है। चलिए अभी आप लोगों को दिखाते हैं। चंद्रगिरी का जो ये मंदिर है वो बहुत ही हाइट में है, केवल कार से जाना पड़ता है। चंद्रगिरी पार्किंग में आ गए हैं। लोग देख सकते हैं कितना अद्भुत नज़ारा है यहाँ पे चंद्रगिरी में। मैं आया लंग खड़ा हो गया अब दूसरा में जो होगा गिर है ना वही लग रहा होगा सब बोला जाए जो मैं को ओ मैं दोनों वही लग रहा बच्चा लोग
चले जाओ ना, चले जाओ। अब चलते हैं केबल कार की तरफ, दिखाते हैं आप लोग। हजुर हजुर अघि वर लिएर आइसकेको चंद्रगिरी हिल्स में ऊपर जाने के लिए जो मेन मंदिर है चंद्रगिरी, वहाँ पे केबल कार से देख सकते हैं स्ट्रक्चर बनाया हुआ है चंद्रगिरी में जाने के लिए, नक्शा जैसे पोस्टर लगाया हुआ है, कैसे कैसे हम यहाँ पर पहुँच सकते हैं केबल कार से जाना पड़ता है। चलिए हम एंट्री करते हैं प्रवेश द्वार में केबल कार के लिए, पूछते हैं कितना भाड़ा लगता है।